अरे पहली पहली रात नसीली सुन ले। पहली पहली रात नसीली बिसरे ना बिसराई जो राजा के संग बिताई। पहली पहली रात नसीली बिसरे ना बिसराई जो सैया के संग बिताई। अरे मरी मछरिया कंकन छूटो तुरत दूध ले आई तो उनमें बत्ती तुरत बुझाई। अच्छा तो देखो फिर का भाव। मरी मछरिया कंकन छूटो मरी मछरिया कंकन छूटो तुरत दूध ले आई सो उनमें बत्ती तुरत बुझाई। बोले कि जब लाइट काय बंद कर दी फिर बोले हनीमून मनने हनीमून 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 बोली बड़े तुम्हारी छठी ब्याह से पहले 6 भी मन का हम आ जाओ। अच्छा सहेली उन्हें बताई जवाब लेकिन तुम सीख सब गई। सुनो अच्छा ऐसा थोड़ी है कि ब्याह नहीं बहुत बरात तो गए। सुनो के मड़वान के मड़वाने से मरी मच्छरिया देवता की पुज गई चौतरिया पलका बिछ गाऊं जिया डरिया पलका बिछ गाऊं जिया डरिया। और दही देवता पुज के पूजा ओने हड्डी हमाई। अच्छा अब पूजा हमें करने थी काय अरे दही देवता पुज के पूजा होने हती हमाई जो राजा के संग बिताई। 20 रुपया हमारे भैया अरुण प्रजापति ये है टोटल पूरे। अरे पहली पहली रात नसीली और बिसरे ना बिसराई जो सैया के संग बिताई। जब दो ही पति पत्नी उस पलका पे पहुंचे तो पूछने लगे पहले हाल चाल पूछत पहले ये समझा कर जाते उन्होंने स्टोर दे में नहीं के की खामे से कोले मारी जब तुमने पूछी थी क्या जीती हमसे न पूछो वो घर के बैठे हमारे पूरे थे। और क्या पूछी हमारे पिताजी हैं चाचा हरे हैं भैया हैं सब हैं हमसे न पूछो। लेकिन वे बोले दूल्हा राजा पूछने लगे अपनी श्रीमती जी से क्या कह रहे की खामे से कोले मारी की से चल रही थी यारी अब जल्दी कर लो थाना तैयारी।
और बातें बातें करत में भैया हो गई थी अंधिया। अच्छा लेकिन सुनो हमारी मुर्गा को लगाओ। एक जने मुर्गा से पूछने लगे क्या भैया तुम्हें जल्दी कै आदमी काट के खा ले। सो मुर्गा बोलो कि जो को ये दुनिया जगाऊ थे ना उखा काटो जा। तो सुनो अरे बातें बातें करत अनीता हो गई थी अंधियाई उन्हें बत्ती तुरंत बुझा। अब देखो ए राजा बोले प्रेम की बोली। अच्छा ए राजा बोले प्रेम की बोली घर नहीं पूरे हमारी ओली कह रहे हमें अखर गई चोली कह रहे हमें अखर गई चोली। आगी तो बदन में लागी सुसुई बजाई जो राजा के संग बजाई। अब देखो आखिरी में के आगी तो बदन में लागी भीतर सोई तपन सी जागी फिर तो लाज शर्म सब भागी फिर तो लाज शर्म सब भागी। अरे धीरू राजा यारे उन्ने अरे धीरू राजा में उन्ने गम में न खाई हुई सत्यानाशी हो गई। जो राजा के संग बिताई। सारे भले की तस्मानी सबरी भग गई है नेवतानी। फिर क्या भाव अब पे देखो तो सारे भर उठी तस्मानी सबरी भग गई है नेवतानी। है देखो तुम का भाव अरे भौजाई ने भीतर कर दो और कुंडी तुरंत लगाई। कोई लाला खेलो खाओ खेलो खाओ कि भौजाई ने भीतर कर दो कुंडी तुरंत लगाई सो मैंने बत्ती तुरंत बुझाई। आए सजन बड़ी दूर से दया सन डारो राम राम राम।
भी आए और विष्णु भी आए। चौबाई में और क्या? अच्छा ब्रह्मा भी आए और विष्णु भी आए। ब्रह्मा भी आए और विष्णु भी आए। ब्रह्मा भी आए और विष्णु भी आए। तो आए नारद बड़ी, आए नारद बड़ी दूर से इन्हें आसन डारो। हे राम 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 इन्हें आसन डारो। चंदा भी आए और सूरज भी आए। चंदा भी आए और सूरज भी आए। सूरज भी आए और चंदा भी आए। चंदा भी आए, हाँ चंदा भी आए। दूल्हा के बड़े भैया बुला लो ना, आ जाओ। 101 रुपया दे रहे कि आए सजन बड़ी दूर से। मैं माँ तो इतने नोइया चित्रकूट के उतर पे है। चंदा भी आए और सूरज भी आए।